शोरूम पर खड़ी ये स्कॉर्पियो भिखारी को काफी पसंद आ जाती है। भिखारी स्कॉर्पियो को देख ही रहा होता है, इतने में ही शोरूम मैनेजर इसे धक्के मारकर भगाने लगता है। भिखारी कहता है कि मैं आज ये कार लेकर ही जाऊं, वरना यहीं पर अपनी जान दे दूंगा। मैनेजर कहता है चला जा, तेरी औकात नहीं है कार लेने की। ये सुनकर वहाँ के लोग भिखारी को देखने लगते हैं और सोचते हैं कहीं ये भिखारी पागल पागल तो नहीं है। मौके पर ही जिले के विधायक जी आ जाते हैं और कहते हैं 40 लाख हो तो चल निकाल, वरना यहाँ से चला जा। इसके बाद जो भिखारी ने किया उसे देखने के बाद आपके पैरों तले से जमीन खिसक जाएगी। लेकिन उसे देखने से पहले, पैसों से तो हर कोई प्यार करता है, लेकिन आज देखते हैं कौन कौन अपने माँ और पापा से प्यार करते हैं। जो अपने माँ और पापा से प्यार करते हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके एक लाइक जरूर से कर देना। जरा हम भी तो देखें भारत देश में कितने लोग अपने माँ पापा से प्यार करते हैं। दोस्तों भिखारी तो 40 लाख रुपए निकाल देता है और स्कॉर्पियो को घर ले जाता है।